हेलो व्यूअर्स, दिस इज समित दास। स्वागत है आप लोगों को एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक प्यारा सा मल्टी कलर डेकोरेटिव वॉल हैंगिंग। और दोस्तों, इस वॉल हैंगिंग में दो प्यारा सा बर्ड भी होंगे। दोस्तों, इस कैप को बनाने के लिए हमें चाहिए कार्डबोर्ड पेपर, रेड ब्लू येलो कलर पेपर, 3 वाइट बीड्स, ग्लू एक्सेट्रा।